एक गांव में एक गधा और एक सांड रहते थे। गधा रोज भारी बोझ ढोता था और थककर शिकायत करता रहता था, जबकि सांड खेत में मेहनत करके भी खुश रहता था। गधा सोचता था कि सांड की जिंदगी आसान है। एक दिन गधे ने सांड की जगह खेत में काम करने की इच्छा जताई। मालिक ने उसे मौका दे दिया। कुछ ही देर में गधा हल चलाते चलाते थक गया और गिर पड़ा। तब उसे समझ आया कि हर काम कठिन होता है, बस देखने में आसान लगता है। उसने सांड से माफी मांगी। इसके बाद गधा एक कोने में बैठकर फूट फूट कर रोने लगा, क्योंकि अभी तक उसको किसी ने भी लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया था।